हेलो दोस्तों, मैं आज आपको एक पेड़ दिखाने वाला हूँ। जो मैंने एक पेड़ लगाया था, जिसको हम बोलते हैं मनी प्लांट। ये देखो, ये आम के पेड़ पर लगाया था मैंने। ये चूना इस वजह से लगा हुआ है कि इस पे पेड़ पे कीड़े नहीं चढ़ते। मनी प्लांट का पेड़ मैंने लगाया था, तो आप जड़ें देख सकते हैं इसकी कितनी बड़ी हो चुकी हैं। जड़ें इसकी मोटी, अब पत्ते आप मान नहीं सकते कितने मोटे हो चुके होंगे इसके। ये देखिए, इन पत्तों को हम रख के खाना इसमें परोस के खा भी सकते हैं। ये देखिए दोस्तों, कितनी मोटी जड़ें हो चुकी हैं इनकी। दिखाता हूँ, और ये कहाँ तक पहुँच गया आप विश्वास नहीं करेंगे। ये देखिए दोस्तों, आम के पेड़ पे ये देखिए, इसकी जड़ें देखिए दोस्तों, पत्ते देखिए कितना बड़ा पत्ता है।